हाय फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर सिद्धार्थ, आपका पीडियाट्रिशियन। आज हम जानेंगे मॉनसून के सीजन में बच्चों को काफी ज्यादा स्नीजिंग होती है। इस स्नीजिंग का कारण क्या है? स्नीजिंग मोस्टली कभी कोई फॉरेन बॉडी आपके नाक में फंसा हुआ हो तो बच्चों को स्नीजिंग हो जाती है। इसके सोल्यूशन के लिए आप बच्चे के नाक में नेजल ड्रॉप्स डालें, स्टीम दीजिए ताकि ये चीज सॉफ्टन हो जाए और अपने आप नाक से निकल जाए। हर बारी बच्चों को हाई एंड मेडिसिन नहीं देनी चाहिए। थैंक यू।